कभी आपने सोचा है कि बरसात होते ही मेंढक के टर्टर की आवाज़ क्यों आने लगती है? पहले आप ये सुनिए। हाँ, बहुत तेज कर रहा है आवाज पर। ये टर्टर की आवाज़ दरअसल इनके प्रजनन काल का संकेत है। नर मेंढक मादा को आकर्षित करने के लिए ये आवाज़ करता है। गर्मी में आखिरकार ये मेंढक कहाँ चले जाते हैं? गर्मी में ये मेंढक गहराई में पानी की खोज में दुबके से बैठ जाते हैं, और जैसे ही बारिश होती है, बारिश के पानी के साथ ये मेंढक बाहर आते हैं और अपनी मादा को आकर्षित करने के लिए इस तरह से टर्टर की आवाज़ करते हैं।